अरे वाह, आज तुम्हारी बाहों में आकाश सुरख का आवाज हो रहा है, क्योंकि इतना प्यार तो मुझसे मेरी पत्नी ने भी कभी नहीं किया। अबे ये क्या? अच्छा तो यहाँ बीच चौराहे पर स्कड़ रहा है। अरे नहीं चंपा, रुक जा, अभी तुझे बताती हूँ। अरे रामू श्यामू मुझे बचा लो। अरे ये राजू कहाँ भाग गया? अरे आज तुम तीनों मुझसे बचकर कहाँ जाओगे? मैं नहीं छोड़ूंगी। अरे मेरा हाथ कुचल गया। अबे सालों कहाँ जाकर मर गए? अरे मेरा दूसरा हाथ भी टूट गया। अबे दीदी वो तीनों उधर गई हैं। अच्छा ठीक है, आज उनकी खैर नहीं। अबे भाइयों देखा ना, मैंने उस चुड़ैल से तुम्हें कैसे बचाया। नेक्स्ट पार्ट देखने से पहले वीडियो को लाइक कर दें, वो जल्द ही आएगा।